हेलो दोस्तों, मेरे को कितनी ताली तुम मिले। मैं आपको ताली तो ओपन करके दिखाऊंगी। अभी ताली तो देखना दोस्तों। पहले गीत अच्छी लगे तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, कमेंट में बताना कौन सा अच्छा लगा। चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मेरा ये पहला ही गीत पे, तो इसको ओपन करते हैं। थैंक यू। हेलो दोस्तों, एक और गीत आ गया, तो इसको ओपन करते हैं। ऊपर गीत, चलो इसको भी ओपन करते हैं। ये एक मेरी दिलेट है। वाह कितनी दिलेट, बट ये टोपी वाला, चलो इसको ओपन करते हैं। अरे तो है, बहुत अच्छा लग रहा है। तुम्हें तो है टुआ वाला, ये बहुत अच्छा गिफ्ट दिया, थैंक यू। देखो दोस्तों, एक और गिफ्ट, चलो इसका भी ओपन कर लेते हैं। वाओ वाइट कार, वाह कितना अच्छा गिफ्ट मिला। अगर वीडियो में इसको खोल दिखाऊंगा। अगर बारे में चलते हैं, ये तो यार बाली दो, इसको तो खोलो, इसको खोलो। थैंक यू। तो बहुत अच्छे व्यंजन थे, डॉल्बी और भी बहुत प्लेंट। सफर करो बाबा। तो मैंने अच्छी लगी तो लाइक कर देना, तो कट कर देना। Run pro. देखो दोस्तों, मेरी पदामी हो, मेरी दिले देखो। अगली वीडियो में आपको पहन के दिखाऊंगा। देखो एक बार अभी ओपन करता है इसको मार। देखो दोस्तों, देखो मैं इसको भी बाद में पहन के दिखाऊंगा। देखो दोस्तों, देखो दोस्तों, ऐसा करता है ये ना, वो खुदाली करती है, बता से दिलाते हैं आके पहन के दिखाओ दोस्तों तुमको। तो तुम बताओगे, पहले इसको खोले तो खोलेगा, लगा देगा, जल्दी खोलो। तो ले, अरे मुझे ये तो चाहिए था। अगली वीडियो में खोलेंगे वीडियो, तो कलेगी अरे तो कुत्ते बता गीत पे, उसको खोलते हैं गीत को। अरे सुनो ना क्या
देखता हूँ। फाइनल में ये खुल गया। ये तो ट्रॉली बैग है। और मतलब नया ट्रॉली बैग। देखो मेरा ट्रॉली बैग है। तो मेरा ट्रॉली बैग आया है ना? कैसे होगा? देखो पाल में तो पे जब मैं घूमने जाऊंगा ना, जब मैं कपड़े डाल के जाऊंगा, तब से मुझे गिफ्ट की बारी। तब से मुझे गिफ्ट दिली आओ आ गया। अरे चलो दादी, क्या हो सकता है तुम्हें? चलो मैं आप मेरे को भी दिखाता हूँ। चलो इसको भी खोल दे। दिखाता हूँ तो करो बाबा। चलो इसके अंदर से निकालते हैं। क्या है ये? स्लाइडर। देखो तो स्लाइडर मिला मुझे। तो खोलते हैं। वाह कितने सारे गिफ्ट मिल गए। तो आपको कौन सा गिफ्ट अच्छा लगा? कमेंट में करके बताओ। मैं क्या करेंगे तुम्हें? बाय बाय।